आज मैं डिश ट्रेनर किचन रैक की अनबॉक्सिंग शेयर कर रही हूँ। ये जो रैक है मैंने फ़्लिपकार्ट से ऑर्डर की थी। मुझे बहुत ही अच्छे डिस्काउंट पे ये मिल गया था 151 रुपीज़ में। इसके साथ ये ट्रे आती है और ये बास्केट आती है जिसमें आप बर्तन धोकर रखते हैं। इस ट्रे के ऊपर हम बास्केट को फ़िट कर लेंगे। इसके साथ एक स्पून स्टैंड आता है जिसमें आप स्पून धोकर रख सकते हैं। उप्स, लगता है मैं गलत लगा रही हूँ, मैंने गलत लगा दिया। इसको अंदर लगाना था। आप आगे वीडियो में देखना कि कैसे लगाना है। और यहाँ से क्या होता है कि जब आप बर्तन धोकर रखते हैं तो यहाँ से पानी निकलता है और इस जगह को आपको वॉश बेसिन की तरफ रखना है ताकि पानी सीधा वॉश बेसिन में जाए। इससे क्या होगा, आपका जो शेल्फ़ है वो गीला नहीं होगा, इधर उधर पानी नहीं बिखरेगा, सीधा ट्रे की हेल्प से पानी वॉश बेसिन में जाएगा। मुझे तो ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट लगा। इतने अच्छे प्राइस में मुझे ये प्रोडक्ट मिल गया।